क्या नाम है आपका? भैया मेरा नाम गोविंद है, लेकिन आज मैं स्वास्तिक बन के वीडियो बनाऊंगा। स्वास्तिक बन के क्यों? क्योंकि स्वास्तिक जी का हमारी वीडियो पे कमेंट आया था कि एक वीडियो हमारे नाम से बनाइए। ठीक है, तो क्या नाम है आपका? मेरा नाम स्वास्तिक है और मैं लखनऊ से हूँ। ठीक है स्वास्तिक जी, तो आप ये बताइए आपकी आईपीएल में फेवरेट टीम कौन सी है? आरसीबी। ऑडियंस, अगर आपको हमारे चैनल पे अपने नाम से वीडियो चाहिए तो हमारे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में अपना नाम और सिटी का नाम कमेंट कीजिए। अगली वीडियो हमारे चैनल पे आपके नाम से बनाई जाएगी, तो जाइए जल्दी कमेंट करिए।